दोस्तों आज मैं करने वाला हूँ एक खतरनाक चैलेंज। इसलिए सुबह रोटी लेकर मैं निकल जाता हूँ अपने अखाड़े की तरफ। रास्ते में मुझे ये फीमेल डॉगी मिलती है तो मैं इसको रोटी पटकता हूँ। फिर अखाड़े में पहुंचते ही सबसे पहले मैं जाता हूँ सहतूत के पेड़ के पास। यहाँ से पके हुए सहतूत तोड़कर खाता हूँ। फिर शुरू करता हूँ अपने लेग्स का वर्कआउट। आज मैंने लगाए पूरे 500 बैठक। फिर मैंने यूट्यूब पर एक चैलेंज देखा था तो मैं भी उसको करने की ट्राई करता हूँ और कर भी लेता हूँ। फिर घर आकर जब जूली को घुमाने जाता हूँ तो उधर मुझे मिलते हैं ये अंकल जी, जो कि कटे हुए गेहूं को ऐसे जमा रहे थे। फिर आज मुझे जूली का ये घाव दिखता है, देखो कितना फैल गया है। फिर मैं अपने औजार लेकर इसका ट्रीटमेंट शुरू करता हूँ। देखो हमारी जूली बहुत डरती है इन सब चीजों से, इसे डर है कहीं मैं इसको सुई ना लगा दूं। फिर आज ये सातिर चूहिया पकड़ में आई जाती है। बहुत दिनों से आतंक मचा रखा था इसने घर में, देखना इसका मासूम सा चेहरा। फिर शाम को मैं ट्यूबवेल चलाकर सब्जियों को पानी पिलाता हूँ। फिर जब कबूतर हमारे गेहूं को बिखेरने लगते हैं तो मैं जूली को बोलता हूँ तो ये उनको भगा कर आती है। देखो कितनी समझदार है।